हाय फ्रेंड्स, ये है लौंग, काली मिर्च भुनी हुई और शहद के साथ। आप जानते हैं ना, खांसी हो तो ये कितनी अच्छी रेमेडी है, होम रेमेडी, बड़ों के लिए भी बच्चों के लिए भी। तो ये मैं अभी बनाया है और मैं अपने बेटे को दे रही हूँ। बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है खांसी के लिए, कोल्ड में। तो बस इसे गुनगुने पानी के साथ देना है और ये बहुत टेस्टी भी लगेगा क्योंकि हनी के साथ है। इसको मैंने मिक्स किया है अच्छे से और ये अब आयांश पिएगा। पानी पियो जल्दी से। कैसा है? टेस्टी। पी जाओ पानी फिर। गुड। पसंद है। शायद अब से मुझे पसंद है। चलो, अब आपका खांसी भी ठीक हो जाएगी, कोल्ड भी ठीक होगा, है ना? उसको बहुत बार दे दो। हाँ, बहुत बार नहीं देना होता बेटा, बस दिन में 2 बार देना होता है, बस बहुत है ना? मैं रात को दे सकता हाँ, रात को देंगे ना सोने से पहले आपको, ठीक है? हाँ, पर जी ये जब तक ठंड चल रही जब तक दे सकते हो। हाँ, ठंडी में तो दे सकते हैं, एक आध बार बीच में दे सकते हैं, है ना? हाँ, क्योंकि जब तक ठंड चल रही जब खत्म हो जाएगी जब नहीं। हाँ, नहीं। बस आयांश को तो पसंद है इसलिए वो खुद मांग के खाता है। आप भी अपने बच्चों को दे सकते हैं और बहुत इफ़ेक्टिव है, इसमें कोई नुकसान भी नहीं है, सब कुछ होम मेड है होता है, तो कोई नुकसान वाली बात नहीं है ना आयांश? गुड। थम्स अप कीजिए। गुड गुड। बाय बाय।